बशीर चाचा, मुझे आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं लग रही। आप कुछ दिनों से इसी तरह खांस रहे हैं। क्यों ना हम चल के डॉक्टर को दिखाएं। बस क्या बताऊं बिलाल बेटा, एक तो ये मेरी बढ़ती उम्र और ऊपर से ये खांसी। आज चले ना बशीर चाचा, आज ही हम चल के डॉक्टर सन्ना से आपका चेकअप करवा देते हैं। हो सकता है वो हमें कुछ प्रिस्क्राइब कर दें जिससे आपकी ये खांसी रुक जाए। हाँ चलो बेटा, चल के चेकअप करवा ही लेते हैं। डॉक्टर सना, मेरे बशीर चाचा की तबीयत कुछ दिनों से ठीक नहीं है। उन्हें खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हर वक्त रहता है। आप काइंडली हमें बताएं हम क्या करें। Don't worry, Mr. Bilal. I will check that. तो बशीर चाचा, मुझे बताएं आप किन किन बीमारियों में मुब्तला हैं? बस क्या बताऊं बेटा, एक तो ये मेरी बढ़ती उम्र और ऊपर से ये मेरी बीमारी। हर वक्त मुझे नज़ला, खांसी, ज़ुकाम रहता है। अब तो मैं मुझे बताओ सन्ना बेटी, मैं क्या करूं, मुझे क्या करना चाहिए अब? बशीर चाचा, आपको चाहिए आप यूज़ करें ओका, क्योंकि ये हर रोज़ बदलते मौसम में ये एक आम बीमारी है। ओकफ आपको फास्ट एंड क्विक रिलीफ प्रोवाइड करेगा, तो आप चाहते ही ओकफ यूज़ करें। बहुत बहुत शुक्रिया सन्ना बेटा। मैं बस अभी घर जाते ही ओकफ का यूज़ करूँगा। थैंक यू डॉक्टर सना। थैंक यू डॉक्टर सना फॉर गिव अस सजेशन। यू आर वेलकम मिस्टर बिलाल। हेलो दोस्तों, मैं हूँ बशीर चाचा। मैं दो चीज़ों से बहुत परेशान था, एक मेरी बढ़ती उम्र और ये मेरी बढ़ती खांसी। ओकफ मेरी बढ़ती उम्र को तो नहीं रोक सका, पर ओकफ ने रोकी मेरी बढ़ती खांसी, मेरा नज़ला, मेरा ज़ुकाम। अब मैं बिल्कुल ही ठीक हूँ, क्योंकि ओकफ ने मुझे दिया क्विक एंड फास्ट रिलीफ फ्रॉम कफ एंड स्नीजिंग। तो अगर आप भी इस बीमारी में मुब्तला हैं तो आज ही ओकफ ट्राई करें और किसी डॉक्टर से मशवरा ज़रूर कीजिए। शुक्रिया दोस्तों।